हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फार्मा मेडिसिन पर। हम बात करने वाले हैं आपकी स्क्रीन पर सामने दिख रही है जेडेक्स कफ सिरप के बारे में। इस सिरप का यूज़ किस प्रकार की खांसी में किया जाता है और कब किया जाता है और कितनी उम्र तक के व्यक्ति को कितनी ml देना होता है और क्या साइड इफ़ेक्ट है, इस सब के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। तो जेडेक्स कफ सिरप के अंदर रहता है डेक्स्ट्रोमेथार्फोन, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफेनिरामाइन मिलेट इसके अंदर रहता है। डेक्स्ट्रोमेथार्फोन इसके अंदर 10 mg रहता है और क्लोरोफेनिरामाइन इसके अंदर 2 mg अवेलेबल रहता है। ये 100 ml की पैकिंग में आती है, आपको किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है। इसका यूज़ किया जाता है ड्राई कफ में, सूखी खांसी में इसका यूज़ किया जाता है। जिस प्रकार की खांसी में बलगम नहीं आता उस प्रकार की खांसी में इस सिरप का यूज़ किया जाता है। डॉक्टर इसे प्रेस्क्राइब करते हैं। अब किसी व्यक्ति को सांस लेने में कठिनाई हो रही हो या बार बार कफ आ रहा वो खांसी आ रही हो, उस प्रकार की खांसी में इसका यूज़ किया जाता है। तो इसकी डोज़ के बारे में बात कर लेते हैं, क्या डोज़ रहती है इसकी। तो आप इसे 15 साल से 60 साल तक के व्यक्ति को 10 ml दे सकते हैं। 3 टाइम दे सकते हैं। यदि कफ ज़्यादा हो, खांसी ज़्यादा हो तो 3 टाइम दे सकते हैं। और 8 साल से 15 साल तक के व्यक्ति को आप इसे 5 ml दे सकते हैं अपनी डॉक्टर की सलाह अनुसार। और आपको कोई भी मेडिसिन लेने से पहले अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं और डॉक्टर के द्वारा ही प्रिस्क्राइब ये भी मेडिसिन आप लें। तो साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट रहते हैं इसके। तो इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं सिर चकराना या पेट में दर्द होना या उल्टी जैसी इच्छा होना या स्किन पर रैशेस होना, इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। और इसे लेने के बाद व्यक्ति को थोड़ा सा क्या है, पानी नहीं पीना है, क्योंकि जब ये अपने गले से लगी रहेगी, चिपकी रहेगी, तो ये अच्छा और अपना काम करेगी। और प्रेग्नेंट लेडी इसे अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार लें। बाकी इसके कोई साइड इफ़ेक्ट देखे नहीं गए हैं। और जो महिलाएं दूध पिलाती हैं बच्चों को, वे भी अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार इस सिरप को लें, क्योंकि बच्चे पर कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है, इसलिए अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं आप। और जो इसे लेने के बाद व्यक्ति को अल्कोहल का यूज़ नहीं करना है और हैवी मशीन पर या फिर ड्राइविंग नहीं करना है। ड्राइविंग करने से बचें या हैवी मशीन पर काम करने से आप बचें। और इसकी MRP की बात कर लेते हैं। तो इसकी MRP 96 रुपीज़ है। तो आपको किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से ये सिरप मिल सकती है। और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।